दोस्तों, खर्राटे की समस्या ऐसी समस्या है कि बीमार कोई होता है और परेशान किसी और को होना पड़ता है। यानी अगर आपके कोई जानने वाला खर्राटे लेता है और आप सो नहीं पा रहे हैं, तो उसके लिए मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया सा नुस्खा बता देता हूँ। और वो नुस्खा ये है कि आपको 2-3 हरी इलायची का पाउडर बना लेना है और उसे गुनगुने पानी से रोजाना रात को सोते समय पिलाना है। जब वो रोजाना ये करते रहेंगे तो 1 हफ्ते के अंदर अंदर उनके खर्राटे लेने की समस्या पूरी तरह से खत्म हो जाएगी। ऐसी ही जानकारी पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, मेरी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।